हाँ भाई, इस गाड़ी के ऊपर आए हो तो ऑयल चेक किया आपने? ऑयल ठीक है? ऑयल ठीक है। और ठीक है, पानी भी सही है इसमें? पानी पूरा ठीक है, पानी भी पूरा है और ऑयल भी पूरा है, ठीक है। लेकिन गाड़ी में जो आवाज़ आ रही है जैसे कि अपने, ठीक है, पिस्टन जो होते हैं ना, अपनी सीआर राड जो होती है वो इसकी टूट गई है, जहाँ तक है बहुत तगड़ी आवाज़ है। हल्का सा राउंड मारते हैं घड़ाक घड़ाक आवाज़ है, जैसे इंजन फट जाएगा, ठीक है। तो हमने चेक कर लिया इस गाड़ी को, ठीक है। एक मिनट रुकना, ये इसका चेजी नंबर है जी, और ये इसका इंजन नंबर, सॉरी गाड़ी नंबर। तो भाई इंजन में से बहुत, रख दे भाई साहब, बहुत तगड़ी आवाज़ आ रही है इसमें। तो जैसे कि इसके बोलो अपना, ठीक है, सीआर बेरिंग जो होते हैं वो कनेक्टर राड जो होती है वो इसकी, ठीक है, ब्लास्ट होगी हो, बहुत तगड़ी आवाज़ है। एक बार मार के दिखाना, हल्का सा आवाज़ मारना, राउंड देखो, अभी राउंड मारते हैं। हाँ फिर मार थोड़ा सा, बस बस, बहुत तगड़ा है भाई। हाँ स्टार्ट है वैसे गाड़ी, लेकिन अगर थोड़ी सी भी देरी स्टार्ट रखेंगे तो ये ब्लॉक और फट जाएगा इसका। फिलहाल जो नुकसान हुआ है वो तो हो ही चुका है, ठीक है। तो उस्ताद जी कहाँ पे आवाज़ आई थी पीछे? ये इसी पुल के ऊपर। अच्छा, ये जो पुलिया है, ये जो पीछे है, यहाँ पे आई थी आवाज़ आपकी गाड़ी में, ठीक है ना? आवाज़ कैसे आई थी पहले? ये की यही आवाज़ हो, ये ऐसे भट भट की, भट भट की, कोई वैसा साउंड नहीं आया, हल्का सा गुर्राटा टाइप का? एकदम ही आवाज़ आई, एकदम से आवाज़ आ गई। तो भैया इसकी गाड़ी में आवाज़ आ गई है, इंजन खुलेगा, इंजन और हल्के बैक के बाद ही होगा। और गाड़ी लोडेड है, गाड़ी लोड है ना? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी गाड़ी लोड है सर। तो ये अपनी टिकन वर्कशॉप में आएगी जी गाड़ी।